भारत आज उत्पादन क्षेत्रातील एक ऊर्जा केंद्र बनत असून देशातील युवा शक्तीमुळे संपूर्ण जगाचं लक्ष भारताकडे आहे असं पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी आज मन की बातच्या माध्यमातून संवाद साधताना सांगितला आकाशवाणीवरून आज एकशे चौदावा भाग प्रसारित झाला देशाच्या निर्यातीत आणि परकीय गुंतवणुकीत सातत्यानं होणारी वाढ मेक इन इंडियाच्या दशकपूर्तीच्या यशाची गाथा सांगत आहे असं पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी मन की बातच्या माध्यमातून संवाद साधताना सांगितलं आपल्या देशात जागतिक गुणवत्तेच्या वस्तू उत्पादित करणं आणि स्थानिक उत्पादनांना प्रोत्साहन देण्यावर आपल्याला लक्ष केंद्रित करायचं आहे असं पंतप्रधान म्हणाले महाराष्ट्र के भंडारा जिल्ह्यामध्ये की एक पुरानी परंपरा आहे भंडारा टसर सिल्क हैंडलूम टसर सिल्क अपने डिजाइन रंग और मजबूती के लिए जानी जाती है भंडारा के कुछ हिस्सों में पचास से भी अधिक सेल्फ हेल्प ग्रुप इसे संरक्षित करने का काम में जुटे हैं इनमें महिलाओं की बहुत बड़ी भागीदारी है यह सिल्क तेजी से लोकप्रिय हो रही है और स्थानीय समुदायों को सशक्त बना रही है और यही तो मेक इन इंडिया की स्पिरिट युवकांच्या बुद्धिमत्तेला आणि नवोन्मेषाला प्रोत्साहन देण्यासाठी केंद्र सरकार क्रिएट इन इंडियासारखे उपक्रम राबवत आहे या उपक्रमांमध्ये सहभागी होण्याचं आवाहनसुद्धा पंतप्रधानांनी यावेळेस केलं आपण आपल्या वारशाचा अभिमान बाळगतो तेव्हा जगही त्याचा आदर करतं याचाच परिणाम जगातल्या कितीतरी देशांनी भारताच्या प्राचीन कलाकृती परत केल्या आहेत असंही ते म्हणाले चार हजार साल पुरानी कलाकृतियों से लेकर 19वीं सदी तक की कलाकृतियों को अमेरिका ने वापस किया है इनमें फुलदान देवी देवताओं की टेराकोटा पट्टिकाएं जैन तीर्थंकरों की प्रतिमाओं के अलावा भगवान बुद्ध और भगवान श्री कृष्ण की मूर्तियां भी शामिल हैं। लौटाई गई चीजों में पशुओं की कई आकृतियां भी हैं पुरुष और महिलाओं की आकृतियों वाली जम्मू कश्मीर की टेराकोटा टाइल्स तो बेहद ही दिलचस्प है इनमें कांसे से बनी भगवान श्री गणेश जी की प्रतिमाएं भी हैं जो दक्षिण भारत की हैं वापस की गई चीजों में बड़ी संख्या में भगवान विष्णु की तस्वीरें भी हैं ये मुख्य रूप से उत्तर और दक्षिण भारत से जुड़ी है इन कलाकृतियों को देखकर पता चलता है कि हमारे पूर्वज बारीकियों का कितना ध्यान रखते थे कला को लेकर उनमें गजब की थी। अच्छा भागा पंप्रधा ने पा व्या आवाहन पुनः एकीक देशात एकी शक्ति च संवर्धन करना काम नारी शक्ति करता है तो दूसरी कड़े जल शक्ति देखी नारी शक्ति ला मजबूत करता है पंप्रधान येत्या दोन ऑक्टोबरला स्वच्छ भारत अभियान लिखी दह वर्ष पूर्ण होत असल्याच्या पार्श्वभूमीवर हे अभियान निरंतर सुरू आवाहन त्यांनी केलं तसच ही लोक चलव यशस्वी भारतीयांचं त्यांनी अभिनंदन केलं लिए साथियों स्वच्छता को लेकर जारी अभियान से हमें ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ना है और ये अभियान किसी एक दिन का एक साल का नहीं होता है ये युगों युगों तक निरंतर करने वाला काम है ये जब तक हमारा स्वभाव बन जाए स्वच्छता तब तक करने का काम है मेरा आप सब से आग्रह है कि आप भी अपने परिवार दोस्तों पड़ोसियों या सहकर्मियों के साथ मिलकर स्वच्छता अभियान में हिस्सा जरूर लें मैं एक बार फिर स्वच्छ भारत मिशन की सफलता पर आप सभी को पर्यावरण संरक्षणासाठी सुरू असलेल्या एक पेड मा के नाम या अभियानात देखील लोकसहभागातून देशवासियांनी कमाल करून दाखवली आहे असं ते म्हणाले मन की बातच्या प्रवासाला दहा वर्ष पूर्ण होत असल्याबद्दल पंतप्रधानांनी श्रोत्यांसह माध्यमांचे आभार मानले आहेत यावेळेस दूरदर्शन प्रसारभारती आणि आकाशवाणीशी संबंधित लोकांच्या अथक प्रयत्नांची त्यांनी प्रशंसा केली मैं आज दूरदर्शन प्रसार भारती और ऑल इंडिया रेडियो से जुड़े सभी लोगों की भी सराहना करूंगा उनके अथक प्रयासों से मन की बात इस महत्वपूर्ण पड़ाव तक पहुंचा है मैं विभिन्न टीवी चैनल्स को रीजनल टीवी चैनल्स का भी आभारी हूं जिन्होंने लगातार इसे दिखाया है मन की बात के द्वारा हमने जिन मुद्दों को उठाया उन्हें लेकर कई मीडिया हाउसेज ने मुहिम भी चलाई मैं प्रिंट मीडिया को भी धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने इसे घर घर तक पहुंचाया मैं उन यूट्यूबर्स को भी धन्यवाद दूंगा जिन्होंने मन की बात पर अनेक कार्यक्रम किए समाजा मधे सामूहिक भावने काम होता है तेला मन की बात मु सम्मान मिलता है